أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وإطرته الطيبين الطاهرين لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. درس کے طریقے کے مطابق ابتداء میں چند مسائل, اور آج بھی بظاہر تو یہی محسوس ہوتا ہے, اس سوالات کے جواب میں زیادہ وقت گزر جائے گا, لیکن ایک اعلان کیا جا سکتا ہے کہ مجھے کچھ یہ اندازہ ہوا سوالات کو دیکھ کے, شاید سولجر بازار سے صاحبان ایمان جو آنے لگے ہیں تو ان کے سوالات بڑھ گئے ہیں, اور چونکہ آئندہ ہفتے سے ان کے اپنے محلے میں درس شروع ہونے جا رہا ہے تو جو اپنی قوم کا مزاج ہے اس کے اعتبار سے یہی توقع ہے کہ پھر وہ یہاں آنا بند کر دیں گے, اور جس کے نتیجے میں سوالات بھی کم رہ جائیں گے اور ہمیں وہ موقع مل جائے گا کہ ہم اطمینان سے جو مسائل ہمارا دل چاہتا ہے اسے بیان کریں. خدا نہ کرے کہ ایسا ہو, لیکن امکانات اس سے بڑھ کے یقین کی حد تک مجھے ہے کہ یہی ہوگا. سب سے پہلا جو سوال ہے وہ اصل میں کوئی سوال نہیں ہے, ایک صاحب نے آیت اللہ خوئی سے ایک مسئلہ پوچھا, ان کا جواب جو آیا شاید یہ سمجھ نہ پائے تو دوبارہ یہ مسئلہ پوچھا, اور دوبارہ جو جواب آیا تو پھر بھی ان کے لیے مسئلہ واضح نہیں ہوا. مسئلہ وہی ہے کہ جو میں نے بھی اپنی کئی تقاریر, کئی دروس اور کئی مجالس میں بیان کیا ہے کہ اسلام کے اعتبار سے, یہ بھی مسائل کا حصہ چل رہا ہے تقریر کا نہیں, اسلام کے اعتبار سے شوہر اور بیوی کا رشتہ ہے ذرا سا مختلف ہے اس کنسیپٹ سے کہ جو ہمارے انڈیا اور پاکستان میں پایا جاتا ہے. اسلامی اعتبار سے ذرا سا اس میں اختلاف ہے, اور وہ یہ ہے کہ اسلامی نقطہ نگاہ سے یہ لازم نہیں ہے کہ شوہر اور بیوی ایک ساتھ ایک ہی گھر میں اپنی زندگی گزارے, بلکہ اسے اسلام کے اعتبار سے کوئی عجیب بات نہیں سمجھا جائے گا کہ شوہر کا اپنا مکان ہو اور بیوی کو وہ ایک الگ رہائش لے کے دے, کیونکہ توضیح المسائل سے لے کے فقہ کی بڑی بڑی کتابوں تک سب میں آپ کو یہ مسئلہ ملے گا کہ ہفتے کی کتنی راتیں اس گھر میں رہنا واجب ہے کہ جہاں بیوی ہو. یہ مسئلہ جب پڑھا جاتا ہے توضیح میں تو ہمارے یہاں کے نوجوان سمجھ ہی نہیں پاتے کہ اس کا مطلب کیا ہے, کیونکہ ہمارے یہاں تو گھر ایک ہی ہوتا, یہ کہ اس گھر میں اتنی راتیں رہنا واجب تو باقی راتیں کہاں رہیں گے, یہ لوگوں کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہو جاتا, اور اسلام کے اعتبار سے مسئلہ وہی مسئلہ ہے کہ جو آپ میں سے وہ تمام مومنین اور مومنات خود اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں جو مدینہ منورہ تشریف لے گئے. خدا ہر مومن اور مومنہ کو نہ صرف مدینہ بلکہ زیارات چہاردہ معصومین سے مشرف کرے,
मेरा ये जुमला जहन में रख लीजिएगा कि जब आप वहां जाएंगे और कोई अगर आपको मदीने की तारीख बताने वाला मिल गया, तारीख भी नहीं, मस्जिद नबवी के जियारत वाले मकामात कोई बताने वाला मिल गया, तो वो आपको बताएगा कि ये है रसूल का हुजरा और यहां से यहां तक ये पूरी लाइन है अजवाज रसूल के हुजरों की, यहां रसूल की बीवियां रहती थी और रसूल का मकान उनसे बिल्कुल अलग, जहां पे रसूल अपना पूरा दिन गुजारते थे बिल्कुल अकेले तन्हा, वो हुजरा फातिमा से मुत्तसिल है। और फिर जो इस्लाम का हुक्म है इसके एतबार से हर रात एक एक बीवी के लिए मखसूस थी, लेकिन किसी एक के साथ पैगंबर ने रिहाइश नहीं रखी, अपना हुजरा अलग रखा, अलग मकान बिल्कुल। कोई ये भी कह सकता है कि पैगंबर के साथ तो ये मसला था कि चूंकि एक से ज्यादा बीवियां थी इसलिए पैगंबर ने रिहाइश अलग कर ली कि किसके साथ रहें, ये भी नहीं। पैगंबर की एक से ज्यादा बीवियां कई साल के बाद हो, यानी मस्जिद नबवी बनने के भी 3 साल के बाद ये मसला हुआ। शुरू के 2-3 साल तक तो पैगंबर की एक ही बीवी थी, शुरू के जो चंद महीने थे एक ही बीवी थी, उस जनाबे सौदा जिनसे रसूल ने खदीजा ताहिरा के इंतकाल के बाद निकाह किया। जब मस्जिद नबवी बनी यही एक बीवी थी, फिर भी मकान अलग बनाए गए, बीवी का हुजरा अलग और शौहर का हुजरा अलग, हुजरे का मतलब अलग मकान। तो आज भी अजवाज नबी के सारे हुजरे तोड़ दिए गए, पैगंबर का हुजरा अब तक मौजूद है। तो बहरहाल इस्लामी एतबार से इसमें कोई कबाहत नहीं कि शौहर का मकान अलग हो और बीवी का अलग, और साथ साथ रहें तो बहुत ही अच्छा, फजीलत भी है और उसकी अहमियत भी। लेकिन जो असल मसला है वो ये है कि बीवी अपने घर के सारे काम करेगी और शौहर घर के अपने सारे काम करेगा। ये वाजिब नहीं है औरत के ऊपर कि वो शौहर के कपड़े धो या खाना पकाए, ना शौहर पे वाजिब। ये एक मसला जहन में आप इससे पहले भी कई दफा सुना होगा, अजीब भी लगा होगा, आपका दिल भी नहीं माना होगा, लेकिन देखा होगा आपने कि बहरहाल मेरी तकारीर में ये बात आती रहती है। अच्छा, इसी मसले से ये मसला निकला जो आगा खुद से पूछा गया कि हमारे मराजे में मुश्तहदीन में एक इख्तिलाफ है, बल्कि असल समझिए कि 2 इख्तिलाफ, यहूदी और ईसाई जो अहले किताब हैं आम काफिरों से ज़रा अलग, यानी ये मुसलमान भी नहीं है इसलिए कि रिसालत रसूल को नहीं मानते, पक्के काफिर भी नहीं है इसलिए कि इनके पास तौहीद और रिसालत का अकीदा है, पूरा अकीदा नहीं है ना मुकम्मल अकीदा, तो ये बीच के हैं, ना ये काफिर हैं पूरे ना ये मुसलमान, इनके लिए एक लफ्ज़ ही नया बना है अहले किताब। अच्छा, अब अहले किताब के बारे में हमारे यहाँ 2 इख्तिलाफी फतवे चले आ रहे हैं। पहला मसला ये कि अहले किताब आम काफिरों की तरह नजिस हैं या मुसलमानों की तरह पाक हैं, अहले किताब नजिस हैं या पाक जिस्मानी एतबार से। इसमें 99% शिया उलमा का फतवा था कि अहले किताब नजिस, यहूदी भी नजिस और ईसाई भी नजिस, चुनाचे उसका गीला हाथ जहाँ जहाँ लगे वो चीज़ नजिस हो जाएगी। घर में भी अगर झाड़ू देने या टॉयलेट वगैरह की सफाई के लिए कोई अहले किताब में से आता तो फिर इस बात का ख्याल रखते हुए कि जहाँ उसका गीला हाथ लगा और फिर कुरपानी वहाँ से न गुजरा हो वो जगह नजिस मानी जाएगी। और यही मसला यूरोप और अमरीका वगैरह में जाने वाले नौजवानों और बुज़ुर्गों का है कि खाने पीने की चीज़ें अगर वो पका रहे जो अहले किताब हैं तो एक मसला पैदा हो सकता। लेकिन 1% ऐसे शिया आलिम गुजरे हैं जिन्होंने अहले किताब को पाक माना, जिसमें दौरे आखिर में आगाए मोहसिनुल हकीम सबसे ज़्यादा मशहूर हो गया इनका फतवा, इस 20-25 साल में आगाए हकीम अहले किताब को पाक समझते थे कि यहूदी और ईसाई दीगर मुसलमानों की मानिंद पाक हैं। और फिर शहीद बाकर सदर उनका भी यही फतवा था, वो मरजियत की मंजिल पर पहुँचे नहीं थे, पहुँचने वाले थे उससे पहले ही शहीद कर दिए गए, उनका भी यही नज़रिया था। और आजकल के मुश्तहदीन में से आगाए मुंतज़री, पहले तो खैर बड़ा नाम था लेकिन इनका भी ये फतवा है कि यहूदी और ईसाई पाक, ये वो 1% के 2% उलमा में से हैं जो यहूदी और ईसाई को पाक समझते हैं, 99% या 98% उलमा के नज़दीक नजिस।
اچھا لیکن جو علماء نجس کہتے ہیں ان کے یہاں نجس کہنے کا جو طریقہ ہے اس میں اختلاف ہے. بڑی تعداد تو کہتی ہے کہ نجس ہے لیکن کچھ کہتے ہیں احتیاط واجب کی بنا پہ نجس ہے. جیسے آغا خوئی امام خمینی کہتے تھے کہ نجس, آغا حکیم کہتے تھے پاک. آغا خوئی کا نظریہ ہے کہ احتیاط واجب یہ ہے کہ ان کو نجس مانو. احتیاط واجب کئی دفعہ ہی لفظ آیا پھر بھی بتا دیا جائے, یعنی یا تو جو دنیا کا دوسرا بڑا مجتہد ہے اس کی بات مان لو یہودی اور عیسائی کے مسئلے میں, اور یا میری بات مانو. تو اگر میری بات مانو گے تو نجس, احتیاط واجب یہ کہ نجس. لیکن اگر کوئی دوسرا مجتہد مل جائے پاک کہنے والا, بشرط یہ کہ وہ علم میں آغا خوئی کے بعد سب سے بڑا, آغا منتظر اس میں نہیں آئیں گے, تو پھر ٹھیک ہے اس کی بات مان سکتے ہو. تو آغا خمینی کی ہاں بالکل نجس, کوئی مجتہد اور ملے نہ ملے ان کے مقلد کو کہیں جانے کا حق ہی نہیں. آغا حکیم کے یہاں بالکل پاک, اور آغا خوئی کے یہاں احتیاط واجب یہ ہے کہ نجس. یہ ہوا ایک مسئلہ. دوسرا مسئلہ, ہو سکتا ہے کہ آج مسائل کا خاصا وقت اس میں گزر جائے لیکن بہرحال ایک معلوماتی مسئلہ بھی ہے اور جو باہر جاتے ہیں ان کو پیش آنے والا مسئلہ بھی. اب آئیے ایک دوسرا مسئلہ, وہ یہ ہے, یہ تو ہوا نجاست و طہارت کا مسئلہ. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اچھا یہ ساری بات یہودی اور عیسائی کی, کسی حد تک اس میں مجوسی بھی آ جاتے ہیں. مجوسی یعنی پارسی. برادران اہل سنت ان کو اہل کتاب نہیں مانتے ہیں, ہمارے علماء ان کو اہل کتاب مانتے ہیں. لیکن ان تین کے علاوہ باقی جتنے کافر ہیں وہ تو نجیس ہیں, اس میں تو کوئی شیعہ عالم اختلاف نہیں کرتا. چنانچہ اگر ہم کو جاپان جانا ہو تو یہ مسئلہ پیش نہیں آئے. یورپ اور امریکہ میں خالی نام کے صحیح مگر وہ عیسائی, ٹھیک ہے اب ان کے پاس عیسائیت رہی نہیں لیکن کہتے وہ ہیں کہ ہم عیسائی. لیکن اگر آپ فارس میں نکل جائیے, پاکستان سے مشرق کی جانب, سنگاپور آئے گا, تھائی لینڈ آئے گا, فلپائن آئے گا اور جاپان وغیرہ, تو وہاں یا کوریا, وہاں پہ یہ مسئلہ اتنا کام نہیں آئے گا کیونکہ وہاں اہل کتاب بھی بہت کم. ان کا اپنا بدھ مذہب ہے یا شنتو مذہب ہے یا دیگر مذاہب, وہ تو بہرحال نجیس. ایون انڈیا, انڈیا میں بھی جو ہندو ہیں ان کی طہارت کا کوئی امکان نہیں. یہ ساری اختلافی بحث ہے اہل کتاب یعنی یہودی اور عیسائی کے بارے میں. یہ ایک مسئلہ. اچھا یہ تو فقہی کتابوں کے شروع میں آ گیا. فقہی کتابوں کے تقریباً آخر میں نکاح کے مسائل میں ایک دوسرا مسئلہ آتا کہ کیا اہل کتاب سے نکاح جائز ہے یا جائز نہیں. اس میں بھی دو باتیں تو بڑی کلیئر. پہلی بات تو یہ کہ عورت کے لیے کوئی مسئلہ نہیں, مسلمان عورت کسی بھی غیر مسلم سے شادی نہیں کر سکتی, چاہے وہ کسی بھی کیٹیگری کا ہو, کھلم کھلا کافر ہو یا اہل کتاب ہو یا کچھ بھی ہو. عورت کی حد تک تو مسئلے کا چیپٹر کلوز ہے کہ عورت اگر ہے اس کے لیے تو صرف اور صرف مسلمان مرد سے شادی کرنا. مردوں کے لیے یہ کہ جو اہل کتاب کو چھوڑ کے کافر ہیں ان سے مردوں کے لیے بھی شادی جائز نہیں جب تک کہ وہ اسلام قبول نہ کریں. یعنی ہندو عورت یا بدھ مذہب کو ماننے والی یا لا مذہب, تو عورت کے لیے تو خیر سوائے مسلمان کے کوئی امکان نہیں ہے شادی کا. مرد کے لیے عام جو کافر و مشرک ہیں ان عورتوں سے شادی حرام. ہاں اب اہل کتاب میں پھر یہ مسئلہ آ گیا کہ کیا ایک مسلمان مرد کو یہ اجازت ہے کہ وہ اہل کتاب عورت سے شادی کرے, یہودی سے یا عیسائی سے. پیغمبر اسلام نے بعض شادیاں یہودی عورتوں سے کی لیکن وہ سب پہلے اسلام لائیں پھر شادی ہوئی, پھر تو اس صورت میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. مسئلہ یہ کہ وہ اپنے مذہب پر باقی رہے, کیا مسلمان کو اجازت ہے اس سے شادی کرنے کی, یہ ایک دوسرا مسئلہ صرف اہل کتاب کی حد تک, باقی کافروں کے لیے نہیں اور عورت کے لیے نہیں. عورت کے لیے جس طرح ہندو سے شادی غلط ہے, کرسچن سے بھی شادی غلط. مسلمان مرد اہل کتاب عورت سے شادی کر سکتا ہو اس طرح کہ وہ اپنے مذہب پہ باقی رہے, وہ کہے کہ میں مسلمان ہو جاتی ہوں تو مسئلہ ہی ختم. اس میں اختلاف ہے. شیعہ علماء کی اکثریت کہتی ہے کہ متا, ٹیمپریری میرج یا عارضی نکاح جو ہے, یعنی عارضی نہیں مدت والا نکاح, وہ اہل کتاب سے جائز ہے. لیکن جو پرمننٹ نکاح ہوتا ہے, نکاح دائمی, جو ہمارے یہاں زیادہ رائج ہے, علماء کی اکثریت کہتی ہے کہ اہل کتاب عورت سے دائمی نکاح جائز نہیں.
लेकिन आगा खुई फरमाते हैं कि अहले किताब औरत से मुता भी जायज़ है और दायमी निकाह भी जायज़ है। ये दो अलग अलग मसले नजासात के चैप्टर में आगा खुई का नज़रिया कि एहतियात वाजिब यह है कि ईसाई नजिस, चाहे ईसाई मर्द चाहे ईसाई औरत। निकाह के चैप्टर में आगा खुई का नज़रिया कि ईसाई औरत से मुसलमान मर्द निकाह कर सकता है, चाहे दायमी निकाह करे और चाहे आर्जी निकाह करे। ये दो अलग मसले। इन दो मसलों को सुनने के बाद आम लोग ज़रा परेशान होते हैं कि अगर वो नजिस है तो उससे निकाह की इजाज़त कैसे मिलेगी, क्योंकि हमारे यहाँ निकाह के साथ तसव्वुर है कि खाना वो पकाएगी, नजिस है तो खाना नजिस हो गया, कपड़े वो धोएगी वो तो नजिस है तो उसके धुले हुए कपड़े भी नजिस हो गए, झाड़ू वो देगी और बिस्तर और कमरे की सफाई वो करेगी, 24 घंटे उसके साथ रहना, ये जो हमारे यहाँ तसव्वुर है, इसकी वजह से ये एतराज पैदा हुआ कि आगा खुई फरमा क्या रहे कि एक तरफ कहते हैं कि निकाह कर सकते हो, दूसरी तरफ कहते हैं कि उसको नजिस मानो। और यही सवाल इन मर्द मोमिन ने आगा खुई से पूछा है। अब सवाल और उसका जवाब, आगा की इबारत सुन लीजिए, उसके बाद कोई वजाहत की जरूरत हुई तो मैं वाजे करूंगा। ये फरमाते हैं कि बहरहाल इससे पहले भी मैंने ये मसला आपसे पूछा था और उसका जवाब आपने दिया लेकिन वो समझ में नहीं आया, लेकिन खुलासा यह है कि आपका ये मसला पता चला कि आप अहले किताब लड़की से शादी की इजाज़त देते हैं, यहाँ तक के अक़्द निकाह भी। मुता में तो खैर आगा खुमैनी भी इजाज़त देते थे और आगा गुलपायगानी भी, आप दायमी निकाह की इजाज़त भी देते हैं। तो इस सूरत में जो वो उसके साथ हमारा उठना बैठना या माशरत है या घर में रहना है, मसलन खाना पीना इस किस्म की चीज़ें और बावर्ची खाना वगैरह उसके सुपुर्द, और बेडरूम के अंदर बिस्तर की सफाई और कमरे की सफाई और ये सारी चीज़ें, तो आप एक तरफ इनको मुशरिक और नजिस भी मानते हैं और दूसरी तरफ ये कि निकाह की इजाज़त भी देते हैं, तो अब इसके बारे में एक वजाहत फरमाइए। ये आगा से सवाल है, सवाल वैसे लंबा है लेकिन मैंने इसको मुख्तसर किया। आगा का जवाब देखिए और बहुत ही वाज़े जवाब है, इसमें कई और पहलू बताएं लेकिन एक नुक्ता जहन में रखिएगा कि आगा ने अहले किताब को एहतियात वाजिब की बिना पे नजिस माना, यानी एक रास्ता खुला हुआ है कि अगर कोई और मुज्तहिद पाक कहे तो इस मसले में उसकी तरफ रुजू कर सकते हो। जवाब फरमाते हैं जवाब में कि ये जो आप बार बार सवाल कर रहे हैं तो मेरे लिए इसकी वजह वाजे नहीं हो कि ये सवाल क्यों बार बार पूछा जा रहा, क्योंकि जवाब इसका बहुत क्लियर है, बार बार पूछने की गुंजाइश नहीं। फरमाते हैं पहली बात तो ये कि अहले किताब को मैं मुशरिक और नजिस नहीं मानता हूँ, यानी मेरा फतवा नहीं, बल्कि मैंने एहतियात वाजिब लगा के उनको नजिस कहा कि एहतियात वाजिब यह है कि उनसे इज्तनाब किया जाए, और ये भी कहा है कि उनसे निकाह करना जायज़ है जैसा आपने भी अपने सवाल में लिखा, और इन दो चीज़ों में कोई लाजिम मलजूम का रिश्ता नहीं कि अगर उनको नजिस माना तो निकाह कैसे हो सकता है या निकाह जायज़ है तो उनको पाक होना चाहिए, ऐसा कोई रिश्ता नहीं। और पहली बात तो ये है कि एहतियात वाजिब है, इसलिए अगर आपको कोई सेकेंड नंबर का मुश्तहिद मिल जाए उसकी बात मान लीजिए, या ये कि कोई या ये कि आप आगा हकीम की तकलीद कर चुके हों तो इस मसले पर अब तक बाकी रह सकते हैं, उनको पाक मानते रहिए, और अगर आपको या ये कि कोई आम मुश्तहिद मिले जिनको पाक कहे और आपको ये पता ना हो कि कोई और इनको नजिस कहता तो तब भी आप आम मुश्तहिद की बात भी मान सकते हैं। लेकिन अगर ये तीनों सूरतें नहीं, यानी ना तो नंबर दो मुश्तहिद मिल रहा है ना ही कोई आम मुश्तहिद मिल रहा है ऐसा कि बाकी मुश्तहिदीन का मसला पता ना हो, अब तो पता चल गया हमको बाकी का, ना ही आगा हकीम की आपने तकलीद की थी इस मसले में, इस सूरत में एहतियात वाजिब है कि इनसे आप बचिए, मगर ये नजिस रहे फिर भी इनसे निकाह में कोई हरज नहीं। अब ये इतना जुमला आगा ने कहा, इसकी वजाहत मजीद मैं कर दूँ एक जुमले में, इसलिए कि निकाह से मुतल्लिका जो चीज़ें उसमें खाना पीना घर की सफाई कमरे की सफाई ये सब शामिल नहीं, और जो मकसद निकाह उस सूरत में तो वैसे भी इंसान को नजिस हो जाना है और गुसल करके अपने आप को पाक करना, और बाकी कोई चीज़ बीवी की जिम्मेदारी ही नहीं। तो अगर अहले किताब से निकाह कर रहे तो घर के काम तो एक मोमिना औरत से भी उसकी मर्जी के बगैर नहीं ले सकते हैं ज़बरदस्ती,
तो अहले किताब से जबरदस्ती भी नहीं ले पाएंगे फकत इस नजासत के मसले की बिना पर, लेकिन उसमें भी गुंजाइश है, उसके दस्ताने उसको पहना दीजिए और राजी कीजिए कि घर का काम करे तो क्या हरज। ऐसा नहीं है कि अगर वो घर में रहेगी तो जरूर घर नजीस होगा, और अगर जरूर भी नजीस होगा तो उसका घर अलग, आपका घर अलग। निकाह का मकसद एक 24 घंटे घर में रहना नहीं, ये एक मसला। इसके अंदर खासे पहलू कवर हो गए हैं, लेकिन साथ साथ वक्त भी बहुत ज्यादा गुजर गया है, तो अब मैं जो मुख्तसर सवालात हैं उनका जवाब देते हुए, क्योंकि पिछले 2-3 हफ्तों से तकरीर जरा लंबी हुई जा रही है, 70 मिनट 75 मिनट, जो मुनासिब नहीं है। इनका एक सवाल ये है कि 14 मासूमीन की जन्नत बनने से पहले वो कहाँ रहते थे? तो बहरहाल जन्नत में तो शायद वो बहुत आखिर में आए हैं जनाब आदम के वक्त, वो अर्श, जो असल रिवायत है कि खुदा ने उनको पैदा किया उस वक्त कोई चीज़ नहीं थी, तो वही थे, खुदा था और वो थे, बस वो जहाँ थे वही जगह उनकी थी, उस वक्त कोई चीज़ ही नहीं थी। फिर जब अर्श पैदा हुआ तो उनको अर्श पे रखा, फिर जब आदम पैदा हुए तो उनको आदम की पेशानी में और सुल्म में मुंतकिल किया। ये मुख्तसर जवाब इसका दिया गया, और फिर ये वो मसला था कि इमाम ने कहा था कि इससे ज़्यादा तुम समझ नहीं पाओगे, क्योंकि हमारी अक्ल ऐसी कि अगर हमसे कहा जाए कि कुछ नहीं था और नूर को रखा वहाँ पे, तो आप कहेंगे कि जहाँ रखा वो नूर से पहले बनी होगी चीज़। तो यही इमाम ने कहा तुम समझ ही नहीं पाओगे इस मसले को कि हमारा नूर किस तरीके से रखा गया है, तुम्हारे लिए इतना समझना काफ़ी कि उस वक्त जब हम बने तो सिवाय ज़ाते इलाही के और कोई नहीं था, बस हम ही सबसे पहले थे। जगह कहाँ है, वो कहाँ था नूर, ये सवाल भी गलत है, इसलिए कि जगह भी हमारे बाद बनी, जगह भी हमारे बाद बनी है, तो कहना ही गलत है कि जब बने तो किस जगह रखे गए थे। ये इमाम का है, 8वें इमाम की एक हदीस है, उनका ये फरमान। एक दूसरा सवाल ये कि 1.5 साल पहले मुझे सोने का एक बुंदा किसी इमाम बारगाह के करीब से मिला, चूँकि मसला नहीं मालूम था तो मैंने इसको उठा लिया, और ख़ास ख़ास मौाक़ों पर इमाम बारगाह में, रिजविया के इमाम बाड़े में ऐलान भी करवाया जब मुझे मसला पता चला कि ऐलान करवाना होता, लेकिन अब तक मालिक नहीं मिला। अब इनका सवाल यह है कि 1 साल से ज़्यादा ये चीज़ मेरे पास, क्या मुझे इसका खुम्स देना है? और दूसरा ये है कि चूँकि मालिक नहीं मिल रहा, तो अगर हम इसको बेच के इसकी मजहबी किताबें किसी मदरसे को दे दें तो क्या मसाला? हाँ, इसके अंदर दो बातें। पहली बात तो यह कि ये गलतफहमी आप ही के पास नहीं बल्कि बहुत से मोमिनीन के जहन में है। लोग समझते हैं कि जो चीज़ हमारे पास हो 1 साल गुजर जाए तो उसका खुम्स हमको देना, ऐसा नहीं। जिस चीज़ के हम मालिक हों उसको अगर 1 साल गुजरे तो खुम्स देना, लेकिन अगर हम किसी चीज़ के मालिक नहीं और वो चीज़ हमारे पास साल भर पड़ी रही, उसके खुम्स का हमसे कोई ताल्लुक नहीं। खुम्स चीज़ पे वाजिब होता, जब चीज़ ही हमारी नहीं। याद कीजिए पिछले साल का मसाला कि मैंने ये अर्ज़ किया था कि मसलन 100 रुपए की एक किताब हमारे पास पड़ी, हम अपनी आसानी के लिए 20 रुपए निकाल के दे देते हैं खुम्स, लेकिन ये असल खुम्स नहीं। असल खुम्स तो ये कि इस किताब का 5वां हिस्सा देना था, असल तो ये खुम्स है। फिर इस्लाम ने कहा अच्छा चलो कहाँ जहमत में पड़ोगे पैसे दे दो, लेकिन असल तो खुम्स खुद इस चीज़ में हुआ। तो जब चीज़ ही हमारी नहीं तो उसका 5वां हिस्सा काटने का हक हमें कहाँ से मिला? जब उसका 5वां हिस्सा हम नहीं काट सकते तो उसके बदले में जो पैसे देना वो भी जिम्मेदारी हम पर नहीं। तो ये दो अलग अलग जुमले, एक जुमला ये है कि जो चीज़ हमारे पास हो उसका खुम्स, गलत जुमला जिसके हम मालिक। अब इसीलिए अगर ऐसी चीज़ें हमारे पास हैं जिसके हम मालिक नहीं बनते, बहुत से ऐसे काम हैं माशरे में कि जिसमें हम डिपॉजिट लेते हैं फिर उसके बाद किसी को चीज़ देते हैं। अब जो डिपॉजिट हमने लिया, एक आदमी आके हमारे मकान में किराएदार ठहरा, डिपॉजिट उसका है, जब वो जाएगा 1 महीने पहले नोटिस दे के ले लेगा डिपॉजिट, ये 10 साल भी हमारे पास पड़ा रहा है, इसका कोई खुम्स नहीं। बहुत सी लाइब्रेरीज हैं, किताबें या कैसेट देने के लिए पहले आप 10 रुपए जमा कराइए उनके पास, लेकिन वो जो पैसे उनके पास हैं उसका खुम्स उन पर वाजिब नहीं, उसके मालिक नहीं। जब मालिक मांगेगा उसे वापस करना होंगे। यही मसला सोने के बुंदे का है, ये और इस किस्म की कोई चीज़ किसी और की चीज़ अगर आपके पास साल भर पड़ी रहे तो आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं। दूसरा मसला कि आप इसका क्या करें। अच्छा, अब इसके अंदर जवाब तो इसका बहुत आसान है कि जो चीज़ आपको खोई हुई चीज़ मिल जाए और उसकी कीमत जो है वो 1 हद से ज़्यादा हो, 1 दिरहम से ज़्यादा हो,
यानी 2.5 ग्राम चांदी की जो कीमत, उससे ज्यादा की कोई चीज आपको मिले तो उसके लिए 1 साल तक आपको मुतवातिर ऐलान कराना होता। अगर सही तरीके से ऐलान करा दिया जाए तो साल पूरा होने के बाद आपको 3 इख्तियार मिल जाते हैं। चाहे तो वो चीज आप बेच के किसी गरीब को दे दें, चाहे तो वो चीज उठा के रख लें कि अभी तो मालिक नहीं मिला है, अब मैं ऐलान तो नहीं कराऊं, अगर कभी कोई मालिक मिल गया बतौर अमानत। और चाहे तो, ये तीसरी चीज बड़ी अहम, चाहे तो अगर 1 साल ऐलान किया और मालिक नहीं मिला, आप उसको अपनी चीज बना लीजिए, इस्लाम इजाजत देता, आप खुद उसके मालिक बन जाइए अगर 1 साल तक आपने ऐलान किया। तो अब क्योंकि सवाल से ये मुझे पता नहीं चला कि ऐलान इन्होंने प्रॉपर किया है या नहीं किया, इसलिए एहतियात का तकाजा ये कि आप खुद वो चीज अपनी मिल्कियत में ना लीजिए और या तो मालिक के लिए बतौर अमानत महफूज कर दीजिए, अच्छा वो भी जरा जहमत का मसला, और या फिर यह है कि किसी गरीब को सदका दे दीजिए। और जब कभी फिका में कहीं भी ये लफ्ज इस्तेमाल हो कि गरीब को सदका दीजिए, तो किसी इदारे या अंजुमन को नहीं दिया जा सकता, गरीब को देना पड़ेगा। अगर एक इदारा आपको पता है, यानी आप उसको बता दीजिए कि ये गरीब तक पहुंचाना, और उस इदारे पर आपको भरोसा कि वो इसकी पाबंदी करेंगे, बहुत से दीनदार और मुखलिस इदारे होते हैं लेकिन वो इस पाबंदियों में नहीं पड़ते, जितना पैसा आया सब मिला जुला के कुछ गरीबों को दिया, तो कुछ मसलन लाइट का बिल दे दिया, कुछ मसलन जगह का किराया दे दिया, तो ये जो पैसे होते हैं जो गरीब का हक, वो जगह के किराए में या लाइट के किराए में या किसी और इस मद में नहीं जा सकते, वो गरीब के हाथ में देना लाजिम। तो बेहतर तो यह है कि ये खुद आप किसी गरीब को दीजिए। अगर आप खुद गरीब को नहीं देना चाहते तो सिर्फ ऐसे इदारे को दीजिए बता करके ये गरीब के हाथ तक पहुंचाना, जिस पर आपको भरोसा हो कि वो आपकी बात मानेगा। अब जैसे आपने कहा कि मदरसे को मजहबी किताबें दे दें, ये तो सही नहीं। हाँ, जो मदरसे में कोई तालिब इल्म है, मजहबी किताबें खरीद के आप उसको दे सकते हैं, वो एक तरह से चल जाएगा, लेकिन इस केस में नहीं चलेगा। इसमें तो यही बुंदा आपको देना, आपको कोई हक नहीं है इसके अंदर तब्दीली करने का। लेकिन अगर सही तौर पे 1 साल आप ऐलान कर चुके होते, यानी सही तौर पे ऐलान का मकसद यह है कि कम अज कम हर दूसरे तीसरे दिन आपको ऐलान करना होगा, उतने बड़े एरिया में जहां जहां के बारे में इम्कान है कि ये बुंदा वहां के किसी रहने वाले का, इस तरह से हफ्ते में एक दफा, बल्कि हर दूसरे दिन, हर तीसरे दिन ऐलान करना 1 साल तक। इस तरह अगर कोई आदमी पाबंदी कर लेता मसले की, फिर तो जरा गुंजाइश थी कि वो अपनी मर्जी भी चला सकता था, लेकिन इस तरह का ऐलान बहुत कम लोग करते हैं। इसलिए आपके लिए यही बेहतर है कि आप ये बुंदा किसी गरीब को दे दें, और आपने जो मसरफ बताया वो बेहतरीन मसरफ है कि किसी मदरसे ही के गरीब तालिबे इल्म को दे दें, कई गुना सवाब बढ़ जाएगा। लेकिन बस, और इससे ज्यादा आप इसमें दखल ना दें कि उसको बेचें, किताबें लें, किसी मदरसे को दें, ये सब ना करें, तालिबे इल्म के हाथ तक इसको पहुंचवाएं। अब इसके बाद इनका सवाल यह है कि हम एक काफिर इदारे में काम कर रहे हैं। काफिर तो मतलब ये गैर मुस्लिम, गैर मुल्की इदारा, लेकिन वहां कानून ये कि 1 दिन तमाम स्टाफ को एक ही दस्तरखान पर बैठना होता है, जहां शराब भी होती है, दूसरी हराम चीजें भी होती। अब ये अगर ये शख्स इस दस्तरखान पर बैठ के खाना ना खाए तो इसकी नौकरी खत्म हो सकती है। ये तो सिर्फ हलाल चीजें उस दस्तरखान पे खा रहा, लेकिन मजबूरी यह है कि उसको बैठना वहीं पे पड़ेगा जहां शराब भी है, जहां मसलन सुअर का गोश्त भी है या और कोई हराम चीज है। तो खैर, अगर खाना जो ये खा रहा वो किसी मुसलमान का पकाया हुआ है, या इसको नहीं पता कि कहां से बक्के आया, नहीं भी पता हो, तो इस्लामी मुल्क में आप हमेशा वो जो कानून की जबान में है बेनिफिट ऑफ डाउट, शक का फायदा उठा सकते हैं। खैर बहरहाल, अगर इसको कुछ नहीं पता कि खाना कहां से पका है, जब पता ना हो तो वो खाना तो हलाल, और हराम चीजें भी इस दस्तरखान पर हैं जिनको ये टच नहीं कर रहा, तो अब इसका मसला क्या। देखिए, नौकरी, इस मसले में नौकरी कोई जवाज नहीं, छोड़ दे नौकरी अगर ये हराम निकले, लेकिन देखें कि है क्या मसला। आयतुल्लाह खुद अपनी किताब में लिखते कि ऐसे दस्तरखान पर बैठ के खाना खाना कि जहां शराब भी हो, अगर आम लोगों की निगाह में आप उन्हीं के साथ ही समझे जाए कि आप भी इन शराब पीने वालों में शामिल हैं, तो यहां बैठना हराम। लेकिन अगर इस तरह से आप बैठे कि अगर कोई बाहर से आदमी आए तो वो फर्क महसूस कर ले कि नहीं, शराब का मसला अलग है और ये आदमी जो है वो अलग बैठा, तो आगाह कोई फरमाते हैं कि फिर ऐसे दस्तरखान पर बैठना जायज। पुराने बाद मराजे मुतलक फतवा देते थे
उनका फतवा यह था कि ऐसे दस्तरखान पर बैठना हराम है कि जहां शराब। आगा ने इसमें फर्क किया कि नहीं, शराब हो उससे हराम नहीं होगा, अगर आप शराबियों में शामिल समझे जाए। तो अब ये माशरे का मसला हो गया कि जिस तरह ये आदमी खुद देख ले कि जिस तरह मैं बैठा हूं, अगर कोई बाहर से आने वाला आम आदमी जो हराम हलाल के चक्कर में नहीं पड़े, सिर्फ इतना कहे यहां ये आदमी तो बिल्कुल अलग रख रहा है, शराब तो उस कोने में सर्व की जा रही, इस तरह का अगर माहौल बन रहा हो तो कोई हरज नहीं है, ये जायज है। बगैर किसी, यानी अगर नौकरी को खतरा भी ना होता, कोई नौकरी भी इसकी पक्की रहती, फिर भी जायज था। और अगर कितनी ही एहतियात करें, वहां का माहौल ऐसा है कि हर तरफ शराब पहुंच जाती, तो इस सूरत में चाहे आप शराब ना पिए, वहां बैठना हराम है। और अगर कोई तरीका नहीं बचने का तो नौकरी छोड़ना पड़ेगी। ये तो सवालात का वक्त खत्म हो गया। अब मुझे ये बड़ा मुश्किल महसूस हो रहा है कि मैं इनमें से किसी भी एक पर्चे को लूं, इसलिए कि जिस तरह हुकूमत का सिस्टम है, मुझे भी कोटा सिस्टम डालना पड़ेगा कि एक वक्त में दो से ज़्यादा मसले ना पूछे जाएं। पांच पांच छः छः मसले आते हैं तो बड़ा मसला हो जाता है। ये तो रखें, मसाइल जमा होते जा रहे हैं, आइंदा साल ये सवाल भी होगा कि क्या इन मसाइल का खुम्स वाजिब है या वाजिब नहीं है। अच्छा, आखिरी एक मसला, एक सवाल, क्या ये बहुत पुराना सवाल है, बहुत इसका मैंने बगैर पूछे बहुत मिंबर से जिक्र किया, लेकिन क्योंकि एक एक जुमले में जवाब आ सकता। पूछ रहे हैं कि मुमानी नामहरम है या महरम, मुमानी नामहरम है। दूसरा सवाल कि चची महरम है या नामहरम, चची भी नामहरम है। और इसी रिश्तेदारों में से चौथा तीसरा रिश्ता के क्या शौहर के खालू नामहरम, अपने खालू भी नामहरम है, वो तो फिर भी शौहर के खालू है तो यकीन नामहरम है। और चौथा रिश्ता शौहर के मामू भी नामहरम है, इसलिए कि ससुराली रिश्तों में तो बहुत ही आसान मसला, ससुराली रिश्तों में सिर्फ और सिर्फ शौहर का बाप महरम होता है, और अगर कोई सौतेला बेटा है, यानी शौहर का कोई पहले से बेटा है, वो बेटा महरम है और शौहर का बाप महरम, बाकी पूरी ससुराल नामहरम है। अलबत्ता बाप में दादा और नाना भी आता है, शौहर का बाप, शौहर का दादा, शौहर का नाना, बाकी शौहर के सारे रिश्तेदार जो है वो सब के सब औरत के लिए नामहरम। ये तो हुआ एक सवाल महरम नामहरम का, एक सवाल इनका क़िसास और दियात का था। तो इनका सवाल ये है कि अगर कोई आदमी, ये दो हफ्ते पहले मैंने कुछ कत्ल के मसले पढ़े थे उसके बारे में है कि जो कत्ल आदमी खुद ना करे, किसी को हुक्म दे के जाओ जाके कत्ल करो, तो क्या इन दोनों का, कत्ल करने वाले और हुक्म देने वाले का एक ही मसला? गुनाह के एतबार से तो दोनों का मसला एक, बल्कि शायद हुक्म देने वाले का गुनाह कभी बढ़ जाए, लेकिन सजा के एतबार से अलग मसला। सजा जो है फकत उसको मिलती है, यानी मौत की सजा उसको मिलती है जिसकी वजह से आदमी मरा, यानी जिसके हाथों से, जिसने हुक्म दिया उसे मौत की सजा नहीं देगी, बल्कि उसे उम्र कैद की सजा दी जाएगी, मरते दम तक वो जेल में रहेगा, उसे कत्ल नहीं किया जा सकता है इस्लामी कानून से। पाकिस्तानी कानून से हुक्म, कत्ल का हुक्म देने वाला और कत्ल करने वाला दोनों को मौत की सजा मिल सकती है, इस्लामी कानून में फर्क है। तो इस्लामी कानून के एतबार से जिसने हुक्म दिया है वो गुनाहगार भी ज्यादा बड़ा है, आखिरत की सजा भी उसकी शदीद है, दुनियावी सजा उसकी उम्र कैद, और जिसके हाथ से दूसरा मारा गया है उसकी सजा जो है वो वही मौत की सजा है। दूसरा सवाल, अगर एक शख्स को कई आदमी मिलकर कत्ल करे तो क्या खून का बदला किस तरह लिया जाएगा? ये पूरा तफसीली मसला कुतुब फिका में भी है, और बाज़ औक़ात मौलाए कायनात के कज़ाया बयान करते हुए ज़ाकिरीन मिंबर से भी इस मसले को बताते हैं। इसका खुलासा ये कि अगर एक आदमी को कई आदमियों ने मिलकर कत्ल किया और वारिस जो हैं मरने वाले के बेटे, वो उनके सामने तीन रास्ते होते हैं, या तो माफ कर दें, बाप का खून माफ कर दें, मसला खत्म, या यह है कि वो खून बहा लें दियत। तो जितने आदमी ने कत्ल किया है दियत में उन सब को मिला के एक दियत देना, हर एक को एक हिस्सा एक हिस्सा एक हिस्सा। मसलन दो आदमियों ने कत्ल किया है तो आधी दियत ये दे आधी वो दे, चार आदमियों ने कत्ल किया है चौथाई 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 चौथाई। ये तो उस वक्त है कि जब वारिस कहें कि हमको खून बहा चाहिए, और अगर कहें कि नहीं हमें बाप मारा गया है तो हमें खून का बदला खून चाहिए,
वो इनमें से किसी एक को कत्ल कर सकते, सबको नहीं, एक खून के बदले में एक खून किसी एक को कत्ल करे, और फिर जिसका वो इंतखाब कर ले। तीन आदमियों ने कत्ल किया था एक मजलूम को, उसके बेटों ने तीन में से कहा कि हम पहले वाले को कत्ल करेंगे, वो तो मारा जाएगा। अब बाकी दो जो हैं, बाकी दो उनका वारिसों से झगड़ा खत्म, मामला खत्म, तुम्हें वारिस से कहा जाएगा तुम्हें एक खून का बदला एक खून मिल गया। मगर जो बाकी दो हैं उन दो आदमियों को मिलकर, ये जिसको मौत की सजा मिली है इसके बेटों को दियत देना पड़ेगी। बस इससे ज्यादा मैं तफसील में जाऊंगा तो बात उलझती चली जाएगी। और आज का आखिरी मसला, क्या औरत अपने शौहर का खून माफ कर सकती है या यह हक सिर्फ बाप और औलाद को है। तफसीली मसाइल अगर आपको मालूम करना है जैसा इस सवाल के पर्चे से जाहिर हुआ, तो मैं ये बता दूं कि खारादर में जो हमारा दर्स होता, एक एक घंटे की दो तकरीरें हुई हैं क़िसास और दियात के मसाइल पर, इसमें ये सारे पहलू कवर कर लिए गए। यहाँ तो बमुश्किल मैंने 12 मिनट तकरीर की थी, लेकिन वहाँ 120 मिनट की तकरीर है, सारे मसले आ गए हैं। लेकिन आपके मसले का खुलासा और इस मसले का मतलब ये है कि जहाँ से हमारी तकरीर चली थी वहीं पे ख़त्म हो रही है मसाइल की हद तक, कि वो जो मैंने कहा कि शौहर और बीवी का वो रिश्ता इस्लाम नहीं मानता जो हमारे यहाँ तसव्वुर, उसी की एक मिसाल कि ये याद रखिए कि अगर कोई आदमी मारा जाए उसके खून को माफ़ करना या बदला लेने का हक सिर्फ उसके सगे खूनी रिश्तेदारों को, जिनका ब्लड रिलेशन, मरने वाले की बेवा ना तो ये कह सकती है कि मैंने अपने शौहर का खून माफ़ किया, ना ये कह सकती है कि कातिल को सजा दी जाए। कातिल को सजा देने का मुतालिबा भी खूनी रिश्तेदार कर सकते हैं, यानी मरने वाले का बाप, मरने वाले की औलाद, ये लोग ना हो। मरने वाला मसलन गैर शादीशुदा था और उसका बाप पहले मर चुका, तो मरने वाले के भाई, उसके दादा, उसके नाना, उसके चचा, उसके मामू, बीवी को हक नहीं है इस्लाम। और इसी तरह इसका उल्टा मसला, बीवी नहीं कह सकती। अभी अखबार में कभी कभार आते हैं बयान कि फलां की बेवा ने अपने शौहर के खून का बदला लेने और कातिल को फांसी देने का मुतालिबा किया है सरबराह मुमलिकत से, तो बहरहाल वो दरख्वास्त करने में तो कोई हरज नहीं है, लेकिन उसका हक नहीं, ये माना नहीं जाएगा उसका मुतालिबा। वो कहे कि मैंने माफ़ किया है, तब ये कातिल को माफ़ी नहीं मिलेगी। खूनी रिश्तेदारों से पूछा जाएगा कि तुम क्या कहते हो, वो कहे कि नहीं, इसे मौत की सज़ा मिलनी चाहिए, मेरी ज़िंदगी इसने तबाह कर दी है, फिर भी उसकी ये बात नहीं मानी जाएगी। और जैसा मैंने कहा उल्टा भी यही मसला, कोई औरत कत्ल हो गई, औरत के खूनी रिश्तेदार वो तो क्लेम कर सकते हैं कि हमें इसका खून चाहिए कातिल का, या इसको माफ़ करना। शौहर नहीं बोल सकता, शौहर कहे कि ठीक है मेरी बीवी थी, मर गई, मैंने इसका खून माफ़ कर दिया, नहीं हक ही नहीं, माफ हो गई नहीं खून। या शौहर कहे कि फला ने मेरी बीवी को मारा, उससे कत्ल का बदला लिया जाए, नहीं ये मुतालिबा भी नहीं। बीवी के खूनी रिश्तेदारों से पूछा जाएगा, उसकी औलाद से, उसके वालिदैन से, उसके चचा से, उसके मामू से, कि तुम क्या कहते हो। ये मसला हमारी फिका में, शियत में तकरीबन मुत्तफिका मसला, किसी आलिम ने इससे इख्तिलाफ नहीं किया। अब हमारे आज के जो मसाइल थे इसमें काफ़ी हद तक शुरू और आखिर में कुछ तकरीरी अंदाज भी आ गया, जिसकी वजह से तकरीर को मुख्तसर किया जा सकता है, कि वो जो मसाइल सुनते सुनते कोफ्त हो जाती है वो आपकी दूर हो गई होगी कुछ शुरू और आखिर के इस तकरीरी हिस्से से। तो जो दरमियान का तकरीरी हिस्सा है उसको मैं मुख्तसर करता हूँ, लेकिन इससे पहले कि मौजू पर गुफ्तगु शुरू हो, एक मरतबा दुरूद भेज दे मोहम्मद वाले। दीन को समझना ये खुद एक मसला है, तो बहुत आसान, दीन बहुत आसान, अगर इंसान उनके जरिए से दीन के पास जाए जिनको अल्लाह ने अपनी हुज्जत बनाया और उन हुज्जतों ने जिसको अपनी हुज्जत बनाया, इसे आम जबान में कहा जाएगा थ्रू प्रॉपर चैनल, अगर सही तरीके से दीन के पास जाए तो दीन से आसान कोई चीज़ नहीं। हर चीज़ आपको अकल के मुताबिक लगेगी, हर चीज़ आपको उसूलों के मुताबिक लगेगी, जिस तरह दुनिया के हर इल्म का यही खासा। मसलन हमें साइंस पढ़ना, अगर हम अपनी मर्जी से किताबों का इंतखाब करके साइंस पढ़ें, वक्त भी ज़्यादा लगेगा, मेहनत भी ज़्यादा होगी और सलाहियत उससे कम होगी कि जो एक ख़ास तरीके से मसलन स्कूल और कॉलेज की तालीम के ज़रिए से आगे बढ़ता, जिसका जो चैनल है, जिसका जो कोर्स है, जिसका जो रास्ता, वो रास्ता माहिरीन ने मुअय्यन किया है कि पहले ये पढ़ो, फिर ये पढ़ो, फिर ये पढ़ो, हमेशा वो ज़्यादा महारत भी रखेगा और कम वक्त में ज़्यादा चीज़ों पे हावी हो जाएगा। उसके मुकाबले में
कि जो अपनी समझ के मुताबिक कोई किताब इधर की उठा ली, कोई किताब उधर की उठा ली, कोई किताब उधर की उठा ली। हर इल्म का यही मसला। जबान आपको सीखना है, लैंग्वेज, उसके सिखाने का जो तरीका उसके माहिरी ने बनाया उस पर आप जाएंगे, आसानी से जबान सीख लेंगे। और अगर बेतरतीब तरीके से यानी अपनी मर्जी से सीखना चाहेंगे तो वक्त भी ज्यादा लगेगा, मुश्किल भी हो जाएगा सब्जेक्ट, और फिर वो मालूमात हासिल भी ना हो पाएंगे। ये हर इल्म का मसला। यही वजह ये बहरहाल स्कूलों, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज की एक अहमियत, उससे बाहर जीनियस लोगों की बात छोड़िए, लेकिन जो आम आदमी वो अगर उतने ही साल बगैर किसी ऑर्गेनाइज कोर्स के अपनी मर्जी से पढ़ने में गुजार दे, हमेशा उसकी सलाहियत कम होगी। और यही दीन का भी मसला कि बाज़ औक़ात जो हमें दीन की कुछ बातें खिलाफ अक़ल लगती हैं या मुश्किल लगती हैं या अपने माहौल से मुताबिकत न रखने की बिना पर बहुत अजीब व गरीब लगती हैं कि ये क्या मसला हो गया। और चचा या मामू, उसका मसला नहीं, इस मरने वाले से कौन सा इतना करीबी रिश्ता, जिंदगी तो इसकी बेवा की तबाह हुई, असल तो हक इसको मिलना चाहिए और इसे कोई हक नहीं दिया जा रहा है, ना माफ कर सकती है ना खून का बदला ले सकती, वो जा रहा है मामू को या मामू के बेटे को या मामू के पोते को। तो ये चीजें जो कि हमारे माहौल से मुताबिकत नहीं रखती तो बड़ी अजीब लगती। इसीलिए बार बार कहा गया कि उसी तरीके से चलो जो खुदा ने मुकर्रर किया। सारा दीन नबी के जरिए भेजा, नबी ने इन उलूम को इमाम के हवाले किया कि मेरे बात इनको समझा देना। इमाम गैबत में जाते जाते नाएबीन इमाम और आम उलमा के सुपुर्द ये जिम्मेदारी कर गए। इस तरीके से चलेंगे हर चीज आपको अकल के मुताबिक लगेगी। और अगर अपनी मर्जी से दीन को समझेंगे तो वही मसला होगा जैसे उस आरबी का मसला हुआ। एक वाकया एक आरबी का किताबों में बहुत लिखा। कुरान करीम में एक सूरह बकरा 2.25 पारे का, और जो हमाइल है जो स्टैंडर्ड साइज का कुरान उसके 70 पेज में आता है, जहाँ 32 पारे का एक 32 सफ़ों का एक पारा होता तो 64 सफ़ों के 2 पारे और 8 मजीद सफ़े तकरीबन 70-72 सफ़े का एक सूरह है सूरह बकरा। सूरह बकरा, बकरा का मतलब है गाय वाला सूरह। किताबों में लतीफ़ा लिखा कि एक अरबी गया मस्जिद में। अरबी उसी को कहते हैं जिसे न दीन न दुनिया कुछ नहीं पता। जमात खड़ी थी, शामिल हो गए। पेश नमाज उस दिन बड़े मूड में थे, उन्होंने सूरह बकरा शुरू कर दिया अलहम के बाद। अब ये खड़े खड़े थक रहा, थका जा रहा है, टांगे कांप रही, अब खत्म हो, अब खत्म हो, अब खत्म हो, अब खत्म। 2.25 पारे का सूरह, 1 घंटा लग गया खाली पहली रकत के अंदर। खैर अब तो फंस गया, क्या करता, किसी ना किसी तरह से ये नमाज तो मुकम्मल कर। खैर चला गया। अगले हफ्ते आया वो इसी पेश नमाज के पीछे, आज उन्होंने अलहम्द के बाद सूरह फील शुरू कर दिया। सूरह फील 4 लाइनों का, जैसे ही अलम तरा कैफा फाला रब्बो का बेअसाबिल फील, एक मरतबा उसने नियत तोड़ी और मस्जिद से बाहर निकल गया। किसी ने सवाल किया कि भाई ये नमाज छोड़ के भागे कहाँ जा रहे हो? कहा पिछली दफा आया तो इन्होंने बकरा यानी गाय वाला सूरह पढ़ा था, 1 घंटा लग गया। आज हाथी वाला सूरह शुरू किया है, कम से कम 2 घंटे तो लगेंगे, क्योंकि हाथी तो गाय से बड़ा जानवर। अब देखिए इसी अंदाज से हमारे यहाँ लोग दीन को समझा करते हैं कि गाय छोटा जानवर है तो उसका सूरह अगर 70 सफ़े का तो हाथी का सूरह कम से कम 100 सफ़े का होना चाहिए। इसीलिए कहा गया बार बार कि बस फकत ये देख करके वहाँ बकरा का नाम है या फील का नाम है, अगर ये समझ बैठा कि ये सूरह बड़ा है वो छोटा है, अगर चाहे लतीफ़ा, लेकिन दीन हमारे यहाँ लोग इसी अंदाज से समझ रहे हैं। एक बात सामने आ गई बड़ी मुश्किल लगी, बहुत ही दकीक मसला, एक पूरे दीन को छोड़ के भाग जाते हैं कि जब ये ऐसा तो इसके बाद तो शायद इससे भी ज्यादा खतरनाक मसला निकले। और बार बार इमाम ने कहा है कि नहीं, अपनी मर्जी, अपनी अकल, अपनी मालूमात को दखल न दो। जो एक पूरा चैनल बना हुआ है जो हुज्जत खुदा का एक सिलसिला, उसकी पाबंदी करते हुए दीन को हासिल करो। वो इस तो बेशरियत सहला, पैगंबर का ऐलान कि 1,24,000 पैगंबरों सबसे आसान शरीयत दे के खुदा ने मुझे भेजा तो वो वादा पूरा हो जाएगा अगर तुम सही तरीके से दीन के ऊपर अमल करो। और उसी की बात हो रही थी कि दीन के अहकामात में जो कुछ इस्लाम कह रहा, अगर बाज़ बातें हमारी समझ में नहीं भी आ रही मगर हुक्म खुदा और हुक्म इमाम है तो हमें कबूल कर लेना। मसलन किसी की समझ में शायद ये ना आए कि एक बेनमाजी का वजूद अगर हमारे घर में है तो उससे हमारी नौकरी या कारोबार पे क्या फर्क पड़ रहा होगा। लेकिन वो पिछले हफ्ते जो हमारी बात हुई और अभी जो ये हदीस और आगे बढ़े तो इसकी कई बातें ऐसी हैं जो आप समझ में नहीं आएंगी कि भाई इससे शौहर और बीवी के झगड़ों का क्या ताल्लुक, इस मसले से मसलन औलाद के इम्तिहान में फेल हो जाने का क्या ताल्लुक, इस मसले से मसलन बीमारी का क्या ताल्लुक। लेकिन है ये ताल्लुक, ये इस्लाम ने बताया। और अगर आप बकरा और फील की तरह दीन समझेंगे तो नाकाम रहेंगे।
हुक्म खुदा हुक्म रसूल के सामने सर तस्लीम खम करना, तो वो चीजें कि जिनकी वजह से हमारे घर में बरकत नहीं रहती। और जैसा मैंने मिसाल, चाहे ये बरकत माल की बरकत हो खत्म हो जाती, चाहे ये बरकत खानदानी ताल्लुकात के खुशगवार रहने की हो, लेकिन वो खराबियां आ गई जिनका बयान शुरू हुआ। नहीं, हर रोज झगड़े और हर रोज फसाद होंगे इस घर के अंदर। चाहे ये बरकत दुनियावी तरक्की के एतबार से, औलाद फेल हो रही है, अच्छे स्कूल में दाखिला नहीं मिल रहा, बेटी की शादियां नहीं हो रही, ये सारे के सारे मसले इस्लाम ने बताए, इन सब का ताल्लुक बरकत से, वो बरकत नहीं रहती। बार बार इमाम ने कहा कि बरकत खुदा की सबसे बड़ी नेमत, और फिर बरकत को एक और अंदाज से वाज़ेह किया कि नेमतान मजहूलतान, अल्लाह की दो नेमतें ऐसी कि जिनकी जानिब लोग तवज्जो ही नहीं देते, मजहूल, उनको बिल्कुल गुमनाम, उन्हें बिल्कुल नामालूम समझ के छोड़ दिया। लेकिन जब खुदा छीन लेता है तो अंदाजा होता, अस्सेहत वल आफिया, एक सेहत, ये कितनी बड़ी नेमत दी। लेकिन अजीब नेमत कि जब तक रहेगी तो हमें अंदाजा नहीं है कि हमें क्या कितनी बड़ी नेमत मिल गई, जब ये छीन ली जाएगी तब पता चलेगा कि हमसे कितनी बड़ी नेमत छीनी गई। वल आफिया, और अमन, सुकून, आफियत, चाहे वो घर की हद तक हो चाहे वो शहर की हद तक। हमने कराची में दोनों दौर देखे, वो आफियत का दौर भी देखा और इस नेमत के छीनने का दौर भी देखा। अब अंदाजा होता है कि वो जमाना कितना अच्छा, वो जमाना कितना नेमत वाला, वो जमाना कितना बरकत वाला। तो ये नेमतें छीनी क्यों जाती, ये बरकतें खत्म क्यों होती, इसके कुछ असबाब, और उन्हीं की बात शुरू हो रही थी। और ये असबाब जैसा कि मैंने अर्ज किया इतने अहम कि नेमत छीनना तो छोड़ें, कभी खुदा हुक्म भी देता है कि इस घर में रहमत नाजिल करो। एक तो यह कि खुदा नेमत ले रहा, और एक है नेमत ले नहीं रहा, नेमत खुदा बढ़ा भी रहा, मगर किसी घर में यह खराबियां तो वो नेमत खुदा बढ़ा रहा नहीं बढ़ने पाई, दाखिल नहीं हो पाती है नेमत। इसकी तशरीह गुज़श्ता तकरीर में हो चुकी, उसमें से पहली चीज कुत्ता और कुत्ते के हवाले से बेनमाजी की बात आई। अब मैं यहां पर एक चीज और अर्ज कर दूं कि शायद ये मुवाज़ना किसी की समझ में ना आया, लेकिन मासूम की हदीस कि बेनमाजी को तो सुअर ने भी कहा कि मुझसे भी गया गुजरा, कुरान ने भी कहा हुम कल अनाम बल अज़ल्लुहुम सबीला, ये लोग जानवर, जानवर से भी बदतर। और अबू ज़र ग़फ़ारी का जवाब याद कीजिए, एक मरतबा अबू ज़र ग़फ़ारी से किसी ने एक सवाल कर लिया। अबू ज़र ग़फ़ारी की शख्सियत वो शख्सियत कि जो बाद मुसलमानों के लिए बड़ी तकलीफ दे बन गई, अगर अबू ज़र के फजाइल इतने कि इनका एक लकब है लुकमान उम्मत, कि ये इस उम्मत के लुकमान। अबू ज़र के फजाइल इतने के पैगंबर ने कहा कि आज तक आसमान ने अबू ज़र से ज्यादा सच्चे इंसान के सर पे साया नहीं किया, और आज तक जमीन ने अबू ज़र से ज्यादा सच्चे को अपने कंधों पे नहीं उठाया। लेकिन अबू ज़र के साथ एक मसला कि उन्होंने अलल एलान उन तमाम हुक्मरानों की मुखालिफत की जो खुल्लम खुल्ला शरीयत के खिलाफ जा रहे थे। और हदीस भी है मौला की, सलमान से कहा कि तुम पे तकैया है, अबू ज़र से कहा कि तुम पे तकैया नहीं, अल्लाह ने तकैये को तुमसे उठा लिया जहां दूसरे तकैया करेंगे, तुम पर वाजिब है कि खुल्लम खुल्ला गुफ्तगू करो। चुनांचे अबू ज़र का टकराव खिलाफतों से हुआ, अबू ज़र का टकराव अमीरों से हुआ, अबू ज़र शाम में पहुंचे, और आज तक अबू ज़र की तबलीग के असरात लबनान के इलाके में हैं। जब शाम में गए, अमीर शाम ने अबू ज़र की तबलीग को देख के घबरा गए, क्योंकि अबू ज़र असा लेके महल के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं, और इतने बुजुर्ग सहाबी हैं पैगम्बर के कि किसी से नहीं डरते, ना किसी अमीर से, ना किसी सिपह सालार से, ना किसी फौज से, ना किसी ताकत से। हाकिम शाम ने घबरा के इनको लबनान भिजवा दिया, वो बहुत दूर का इलाका था। वहां गए तो ऐसी तबलीग शियत की कि आज तक लबनान का वो इलाका जो जुनूबी लबनान है जबल आमिल के आसपास, आज तक वहां पे आपको ये शियत नजर आएगी। जो फिर घबरा के वापस बुलवाया कि अब उजर तो एक इनकलाब ला रहे हैं, और फिर शाम से वापस मदीने भेजा, हाकिम से कहा कि ये आपके शहर से बला आई थी, इसको आप ही संभालिए, नकले कुफर कुफर न बाशर। तो अब अबू ज़र इतना खुल्लम खुल्ला हुक्मरानों को टोकते रहते कि हुक्मरानों ने भी बास शरीर इंसानों को इनके पीछे लगा दिया, ताने दो, आवाजें कसो, बुरा भला कहो, तालियां बजाओ, जो तरीके होते हैं एक आदमी को तबलीग से रोकने के। तो उन्हीं में से एक आदमी मजमायाम में अबू ज़र के पास आया, अरे अबू ज़र एक मसला पूछना है, आप तो रसूल के सहाबी, पूछो मसला, क्या मसला, ये जिम्मेदारी है सहाबी रसूल की कि जो मसला मालूम है दूसरों तक पहुंचा। का इतना बता दीजिए कि जो आपकी दाढ़ी ये ज्यादा अफजल है या कुत्ते की दुम ज्यादा अफजल है। देखिए मकसद सिर्फ ये, जिस तरह ऐसा होता कि भाई जो तबलीग पसंद नहीं आ रही,
हंगामा करो, शोर करो, दर्द के बीच में हंगामा करो, दर्द ना होने दो, तालियां पीटो, आवाजें कसो, पथराव करो, ये सारी चीज। अबूजर देखिए, यानी मजालिम बर्दाश्त करना आसान, मगर जिल्लत और तौहीन ये ज्यादा मुश्किल चीज। अबूजर से एक सवाल किया, अब सवाल बिल्कुल ऐसा कि तौहीन, सरासर तौहीन, लेकिन अबूजर ने बहुत ही संजीदा ले लिया इस सवाल को। बाद में कहा है कि सलमान का वाकया है, लेकिन ज्यादातर उस माहौल को देखते हुए कहा कि ये सवाल अबू जर से किया जा रहा होगा हुक्मरानों की शह पर। सवाल नहीं, ये तो सिर्फ एक मजाक, एक तौहीन, एक मजाका उड़ाना। अबू जर ने संजीदगी से जवाब दिया, आंखों में आंसू आ गए, अपनी दाढ़ी को अपने हाथ में पकड़ लिया, कहा कि अगर ये दाढ़ी पुले सिराज से गुजर गई तो अबू जर को कोई परवाह नहीं, जो तुम्हारा दिल चाहे कहो, और अगर ये दाढ़ी पुले सिराज पर रोक ली गई तो खुदा की कसम कुत्ते की दुम इससे ज्यादा बेहतर है। अबू जर वही बता रहे हैं कि अगर कोई मोमिन ऐसा है कि अल्लाह उससे नाराज हो चुका, बोले सिरात पे रुकने का मकसद क्या, हिसाब देना पड़ गया, कोई गुनाह निकल आया नामा अमाल, और बोले सिरात तो खास मोमिनी ने कराम के लिए बनाया गया। वो जो फजाइल की हदीस आप सुनते हैं जो बिल्कुल बरहक, उस पर ईमान कामिल है हम लोगों का, कि ला यजूज़ु अहदुन सिरात इल्ला मन कतबा लहू अलीयुन जवाज, बोले सिरात से कोई जा ही नहीं सकता जब तक कि अली उसके लिए पासपोर्ट लिख के न दे दे। तो पुले सिरात में जाएंगे सब शिया और वहां का सारा अजाब सिर्फ शियों के लिए, गैर शिया तो पुले सिरात के पहले ही कदम से एक मरतबा जहन्नम में गिर चुके होंगे। अबू जर कह रहे हैं, देखिए जुमला क्या, कि अगर ये दाढ़ी पुले सिरात पे रोक ली गई, यानी कोई नाफरमानी नामा अमाल में निकल आए, कोई गुना नामा अमाल में निकल आए, खुदा की कसम कुत्ता अबू जर से ज्यादा बेहतर, कुत्ते को बेहतर करार दे रहे हैं। अगर हम खुदा को राजी ना रख सके, अगर हम खुदा को खुश ना रख सके, सैयद शहदा की एक दुआ है दुआए अरफा, अक्सर मैं इसके हवाले देता हूं कि अगर आप हज पे नहीं भी जा रहे हैं उस तारीख को, तो 9 ज़िलहिज को जहां भी हो, मस्जिद में, इमामबाड़े में, मदरसे में, घर, यह दुआ जरूर पढ़ी। इसका एक आखिर में एक जुमला, ये परवरदिगार अगर किसी ने तेरी रिजा को पा लिया तो चाहे सारी दुनिया उसके हाथ से निकल जाए, उसने कुछ खोया नहीं, उसे सब मिल गया, पूरी दुनिया उसके हाथ से निकल गई, लेकिन अगर तू मिल गया तो सब मिल गए, कोई नुकसान नहीं हुआ। और ऐ मेरे परवरदिगार, अगर कोई तेरी रिजा को नहीं पा सका तो चाहे सारी दुनिया उसे मिल जाए, उसने कुछ नहीं पाया, खोया ही खोया, ये नुकसान ही नुकसान उठाया, ये खसारे ही खसारे के अंदर। खुदा जिसके साथ है वो सब कुछ, खुदा नहीं, दौलत हो, जायदाद हो, फौजें हो, इख्तदार हो, नाम हो, शोहरत हो, सब बेकार। मेरा मौला कह रहा कि सब कुछ हमने खो दिया अगर खुदा ना रहा। इसीलिए कहा कुत्ते से बदतर, सुअर से बदतर, क्योंकि बेनमाजी के बारे में मोतबर तरीन रिवायत से साबित कि खुदा की रजा उसे शामिल नहीं, खुदा की रजा उसे हासिल नहीं हुई। बेनमाजी मासूम की हदीस, उस मासूम की जिसका लकब ही सादिक, सादिक आले मोहम्मद, इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातु वस्सलाम। दो हदीसें हैं, एक हदीस तो मैंने अक्सर पढ़ी, आपको जरा जहमत होगी, लेकिन नमाज की बात आ गई, 2 मिनट की हदीस, रावी पहुंचा मौला मा अकबरुल कबायर, बहुत पढ़ी है यह हदीस, लेकिन मौजू की मुनासिबत से फिर, मौला अकबर कबायर कौन से, कौन से? इस्लाम में तकरीबन 1500 गुना, शेख हुर्र आमिली ने किताब लिखी है जिसमें 1542 आमाल को गुनाह करार दिया। अच्छा, अब ये तादाद कम ज्यादा हो सकती है क्योंकि हर मुश्तहिद का अपना एक फतवा होता, तकरीबन 1500 फेले हराम, इनमें से 70 गुनाह ने कबीरा और 70 में से 7 सबसे बड़े गुनाह। जब मासूम ने वो गुनाह बताया तो उसमें 7 जो गुनाह बताए, क्योंकि हदीस अभी भी बताई गई, शायद पिछले या उससे पिछले दर्स में आई, इमाम ने कहा कि ये 7 है सबसे बड़े गुना, यानी 1500 में से 70 निकले, 70 में से 7 कौन से 7 गुना? कुफर, कत्ल, अजियत वालिदैन, मैदान जिहाद से फरार, सूद खाना, यतीम का माल खाना, हिजरत वाजिब हो जाए और हिजरत न करना। रावी ने हैरान होकर कहा, मौला इसमें सब है, नमाज नहीं? कहा नमाज तो पहले नंबर पर आई। मैंने क्या कहा? कुफ्र बिल्ला, कुफ्र गुनाह है कबीरा, मन तरका सलातन बगैर इल्ला, जो बगैर किसी वजह के नमाज छोड़ रहा, फकत कफर, वो गोया काफिर हो गया, गोया काफिर हो गया, यानी काफिर तो नहीं लेकिन कुफर के इंतहाई करीब, बगैर किसी सबब के बेहोश थे। उस दिन एक इत्तेफाकन आंख नहीं खोली, आदत के तहत नहीं, इत्तेफाकन आंख ना खोली, बीमारी बड़ी शदीद थी, वो दूसरे मसले, लेकिन मंतरा का सलातन बगैर इल्ला, बगैर किसी वजह, इमाम ने कहा ये तो कुफर के अंदर है, कुफर कह दो तो ये काफी,
एक हदीस और उसके बाद दूसरी हदीस, जहां जो मेरा असल मौजू कि अल्लाह की रिजा नहीं है बेनमाजी के साथ, अल्लाह राजी नहीं। और अबू ज़र ने कहा जिससे अल्लाह राजी ना हो कुत्ते की तो मुझसे बेहतर। मासूम की मशहूर हदीस, फरमाया मन तरका सलात सुबह तबर्रा मिन्हुल ईमान व मन तरका सलात ज़ुहर तबर्रा मिन्हुल मलाइका तबर्रात मिन्हुल मलाइका व मन तरका सलात अल-अस्र तबर्रा मिन्हुल अंबिया व मन तरका सलात अल-मग़रिब तबर्रा मिन्हुल कुरान व मन तरका सलात अल-इशा तबर्रा मिन्हुर रहमान। मासूम कह रहे सुबह की नमाज कज़ा हो गई, तुम्हारा ईमान तुम पे तबर्रा करता है यानी बेजारी अख्तियार करता है, यानी तुम्हें छोड़ के चला जाता है, तुमसे ताल्लुकात काट लेता। तबर्रा और तवल्ला, तवल्ला माने विलायत के रिश्ते को बाकी रखना, तबर्रा रिश्ते को तोड़ देना। तबर्रा मिन्हुल ईमान, ईमान का तुम्हारा रिश्ता खत्म। अब तुम ईमान तुम्हारे पास नहीं, अपने आप को मोमिन समझते रहो, ईमान तुमको छोड़ के चला गया, ईमान ही तुम्हारे पास नहीं। और अगर मंतरा का सलात ज़ुहर, इसके बाद नमाज ज़ुहर भी कज़ा होगी, तबर्रा मिन्हुल तबर्रात मिन्हुल मलाइका, वो सारे मलाइका जिनमें रहमत के फरिश्ते भी हैं जिनको हम अपने घर में बुलाना चाहते हैं, पुकारते हैं कि कहाँ है रहमत के फरिश्ते, वो जोहर की नमाज कजा हुई सुबह के बाद उन्होंने बेजारी इख्तियार, इससे कोई ताल्लुक ही नहीं, इसके बाद हमको आना ही नहीं। तो रहमत के फरिश्ते जो हमारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे वही छोड़ के चले गए। वमन तरका सलात असर, अगर नमाज असर को कजा की, अम्बिया वो तुमसे बेजारी इख्तियार कर रहे, तुम पे तबर्रा कर रहे। वमन तरका सलात अल-मग़रिब, एक एक जुमले की वजाहत हो सकती, वक्त की कमी की वजह से मौजू तवील हो जाएगा। सिर्फ हदीस के अल्फाज, तबर्रा मिन्हुल कुरान, मगरिब की नमाज कज़ा, कुरान तुम पे तबर्रा कर रहा, कुरान तुम पे लानत कर रहा, कुरान तुमसे बेजारी इख्तियार कर रहा, कुरान तुमसे रिश्ते को काट रहा, कुरान का तुम्हारा कोई रिश्ता ना रहा। वमन तरका सलात अल-इशा तबर्रा मिन्हुर रहमान, और अगर तुमने ईशा की नमाज भी छोड़ दी तो रहमान खुदा ने तुम पर तबर्रा किया, खुदा तुमसे बेजार हो गया, खुदा ने तुमसे रिश्ता काट दिया, खुदा ने तुम्हें छोड़ दिया, खुदा ने तुम्हें नजरअंदाज कर दिया। जो पांचवी जब नमाज कजा होती है दिन की, परवरदिगार आलम ही बेजार हो जाता, वही बेजारी इख्तियार करता, वही तबर्रा करता। यानी जब खुदा बेजार हो गया, रिजाए परवरदिगार हमारे पास न रही, तो अबू ज़र का जुमला अब कुत्ता तुमसे बेहतर, वो हदीस पिछली दफा आपने सुनी, अब ये लुकमान उम्मत का जुमला आपने सुना। और यहीं पे मेरा मौजू भी आ गया, तीसरी और आखिरी हदीस आज के दर्स की, मासूम का जुमला। मासूम इरशाद फरमा रहे कि याद रख, तीन तो ऐसे अजाब जो खुदा ने बेनमाजी के लिए मुअय्यन किए, तीन तो ऐसे अजाब हैं जो खुदा ने उसके लिए मुअय्यन किए हुए हैं। पहला अजाब ये कि उसके माल से बरकत को उठा लिया जाए, ये तो मुअय्यन शुदा, वरना अजाब खुदा का तरीका ये कि आता है आते आते रुक भी जाता, आता है और वापिस भी चला जाता, आता है और माफ भी हो जाता, मगर बेनमाजी के लिए तो तीन अजाब मुअय्यन, माल में बरकत ना रहेगी। बरकत जो मैंने आज भी शुरू में अर्ज किया और पिछले दो साल पहले दर्स भी हुआ, बरकत इसे कहते हैं कि 500 की तनख्वाह है गुजारा हो जाता है, 5000 की तनख्वाह है और गुजारा नहीं होता। माल बढ़ना बरकत नहीं, माल बढ़ता जा रहा है उतनी ही परेशानी बढ़ती जा रही, बरकत उठ जाएगी। दूसरी सजा, जालिम और जाबिर हुक्मरान तुम्हारे ऊपर मुसल्लत हो जाए, हर आने वाला जाने वाले से ज्यादा जालिम साबित हो। देखिए माशरे की अक्सर परेशानियां हुक्मरानों की वजह से, रहमत आए कहां से अगर तुम बेनमाजी। और तीसरा यह कि दुनिया में जो कुछ भी रहो, दुनिया से जाओगे तो बेईमान जाओगे, ईमान तुम्हारे दिल से निकल जाएगा। यह सब वो खराबी है जो हमारे यहां कसरत से पाई जाती, फिर शिकायत करते हैं कि पता नहीं बरकत क्यों नहीं, पता नहीं हमारे घर में किसकी नजर लग गई, टोटके शुरू हो जाते हैं, नजर उतारी जाती है और पता नहीं क्या क्या फजूल चक्करों में लोग पड़ जाते हैं, असल चीज नहीं देखते, असल चीज नहीं देखते और दूसरा इलाज शुरू कर देते, असल बीमारी को छोड़ के दूसरी बीमारी का इलाज करेंगे, बीमारी तो कभी खत्म नहीं हो। वही मसला जो देहात में अक्सर पेश आता कि फर्ज कीजिए सुअर कुएं में गिर के मर गए, इस्लाम ने कहा 70 डोल निकाल, 70 डोल निकाल लिए जाते हैं, सुअर जो है उसी तरह पड़ा है, उसे टच नहीं किया जाता, वो 70 डोल हमने निकाल लिए। तो जब तक कि असल नजासत को नहीं निकालोगे, 70,000 डोल निकाल लो नजिस नजिस, असल प्रॉब्लम को जब तक के, असल रुकावट को जब तक के दूर नहीं करोगे, तुम्हारी दुआएं, तुम्हारे आमाल, तुम्हारी शब कदर की शब्बेदारियां, तुम्हारा हर एक के पास जाना, ये सब इसका फायदा होगा तुम तक नहीं पहुंच पाएगा। जैसे ही उस रुकावट को हटाओगे, ये सारे आमाल एकदम से तुम्हारे घर में आएंगे और देखते ही देखते बरकत हो जाएगी। बस अब यहां पर असल में एक चीज मुझे वाजे करना था,
लेकिन आज नमाज की अहमियत की बात हो गई, वो चीज रह गई, वो भी बहुत अहम मसला, और उसी मसले की वजह से मेहराब को मेहराब कहा गया। जहां हम नमाज पढ़ते हैं उसका नाम इस्लाम में मेहराब, और मेहराब के माने मैंने डिक्शनरी में देखे, मैदान जंग। मेहराब यानी मैदान जंग, नमाज पढ़ने की जगह का नाम है मैदान जंग। एक चीज है इस्लाम में जिसकी वजह से नमाज की भी एक अहमियत हो गई। जंग तो हमारे यहां भी हर मस्जिद में होती है, हर मेहराब में होती है, हर नमाज जमात में होती, लेकिन ये वाली जंग नहीं, वो कोई और जंग जिसकी वजह से इसको मेहराब कहा गया। असल वो बात कहना थी, खैर आज ना सही तो आइंदा तकरीर में सही, आइंदा अगर जे शहादत की शब होने की बिना पर हमारी गुफ्तगू में ज्यादा तस्करा तो शहजादी का होगा, लेकिन अपने मौजू का ख्याल रखते हुए हम शहजादी की जिंदगी के भी इसी पहलू को बयान करेंगे। आज की गुफ्तगू इख्तिताम को पहुंची और तकरीबन 9:15 तो होने वाले हैं, लेकिन चूंकि तकरीर भी जरा देर से शुरू हुई तो ठीक 59 मिनट पर यह गुफ्तगू खत्म हो रही। परवरदिगारा हम सबको अपने दीन के अहकामात पे अमल करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगारा अपने गुनाहों की वजह से हम कैसे ही अजाब के मुस्तहक क्यों ना हो, अपनी रहमत और आले मोहम्मद की शफात का वास्ता हमारे इन तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाओ, और अपने अपनी रहमतों से आले मोहम्मद की मोहब्बत के तुफैल और सदक़े दुनिया और आखिरत में साहिबान ईमान को हर नेमत और बरकत से माला माल कर दे। हमारे जुमला मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, हमें सीरत अहले बैत के इत्तिबा की तौफीक अता फरमा, ज़ुहूर इमाम में ताजील फरमा। और एक ख़ुसूसी दुआ, एक कराची के नौजवानों में इंतहाई फ़आल नौजवान हैं, दीनी जज्बे से सरचार, उनके वालिद और वालिदा इंतहाई अलील है, तो परवरदिगारा बीमारी सैयद सज्जाद का वास्ता, तमाम बीमारों को खुसूसन बरादर मोहतरम साजिद साहब के बीमार वालिद और वालिदा को शिफाए कामिल अता फरमा। ठीक है, आखिर में यहाँ के दस्तूर के मुताबिक एक सूरह फातिहा की इल्तिमास है। ये सूरह फातिहा जुमला मरहूम मोमिनों और मोमिनात खुसूसन इमाम उम्मत इमाम खुमैनी रिजवानुल्लाह अलैह, शहीद कायद हुज्जतुल इस्लाम सैयद आरिफ हुसैन अल हुसैनी, जुमला नाएबीन इमाम और शहदाए दीन, और खुसूसन डॉक्टर अब्बास हैदर शहीद, मरहूम नईम हैदर इबन नुसरत हुसैन, मरहूम ज़िया अब्बास इबन अली अब्बास, मरहूमा मुख्तार फातिमा बिनत जवाद अली, मरहूमा अहमदी बेगम बिनत विलायत हुसैन, मरहूमा अमीर बानो बिनत सफ़र अली, मरहूम मोहम्मद अस्करी इबन मोहम्मद हादी, मरहूमा ताहिरा बेगम बिनत गुलाम मुस्तफ़ा, और मरहूमा अकीला बेगम बिनत